नमस्ते दोस्तों, स्माइल्स और बर्ब्स में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताने चाह रही हूँ कि आप बच्चों की मामूली सर्दी और ज़ुकाम का घर पर कैसे इलाज करें, कैसे उपचार करें। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको पहले बता रही हूँ कि ये जो भी उपचार हैं ये आप ज़ुकाम के शुरू के पहले या दूसरे दिन कर सकते हैं, क्योंकि बाद में अगर ज़ुकाम या सर्दी सीरियस हो गया है तो मैं आपको पहले ही एडवाइस दे रही हूँ कि आप जाकर डॉक्टर को कांटेक्ट करेंगे, ताकि ज़ुकाम या सर्दी बिगड़कर कोई और बड़ी इलनेस ना बन जाए। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आप हमारे साथ और यूज़फुल वीडियोज़ में इसी तरह जुड़े रहें। अब दोस्तों, आपको कैसे पता चलेगा कि आपके बच्चे को सर्दी शुरू होने वाली है। फ्रेंड्स, सर्दी और ज़ुकाम के कुछ कॉमन लक्षण होते हैं जो हम सबको पता है। पहला लक्षण है अगर बच्चे की नाक बह रही है, या बच्चे की नाक बंद हो गई है, स्टफ़ी है, या बच्चे को हल्की हल्की खांसी जैसा लग रहा है, या बच्चा चिड़चिड़ा हो गया है, प्रॉपरली सो नहीं रहा है। अगर ये कोई भी लक्षण आपको अपने बच्चे में नज़र आता है तो इसका मतलब है उसको सर्दी और ज़ुकाम हो गया है। तो चलिए, अब आप इसका इलाज कैसे करेंगे। पहली बात, अगर आपका बच्चा बिल्कुल न्यूबॉर्न है, 3 महीने से भी छोटा है, तो मैं आपको कहूँगी आप कोई घरेलू उपचार मत करो, आप सीधे डॉक्टर के पास जाओ, हेल्थ केयर प्रोवाइडर के पास जाओ, क्योंकि बच्चा इतना छोटा है, उसकी इम्यूनिटी बहुत ही लो है, तो ये छोटी सी सर्दी ज़ुकाम भी उसके लिए जानलेवा हो सकती है। तो आप डायरेक्टली जाके डॉक्टर को कॉन्टैक्ट करेंगे, घर पर कोई भी नुस्खा नहीं अपनाएंगे। अब अगर आपका बच्चा 3 से 6 महीने के एज ग्रुप में फॉल करता है तो फ्रेंड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट है ब्रेस्ट फीड करना। आप बच्चे को बार बार दूध पिलाएंगे। ऐसा हो सकता है कि ज़ुकाम की वजह से, बंद नाक की वजह से बच्चा उतना ज़्यादा फीड ना करे जैसा वो नॉर्मल डेज पे करता है, तो आप उनकी ब्रेस्ट फीडिंग की फ्रिक्वेंसी बढ़ा देंगे। यानी कि अगर पहले आप उसको हर 3 घंटे में फीड कर रहे हैं तो अब आप हर 2 घंटे में फीड करेंगे, और कोशिश करेंगे बच्चे का किसी तरह मन लगा के ब्रेस्ट फीडिंग कराते रहें। इससे क्या होगा, बच्चा हाइड्रेटेड रहेगा और उसको सर्दी ज़ुकाम की वजह से इतनी वीकनेस नहीं होगी। दूसरी चीज़ है, जब बच्चे की नाक बंद हो जाती है तो आप उसका घर पे कैसे इलाज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, माँ को भगवान ने एक बहुत ही बड़ा अमृत दिया है, जो कि है ब्रेस्ट मिल्क, माँ का दूध। उसमें बहुत सारे एंटीबायोटिक्स होते हैं। क्या करेंगे, आप 1 बूंद ब्रेस्ट मिल्क लेकर बच्चे की दोनों नॉस्ट्रल्स में डाल देंगे। आप देखेंगे कि बड़ी जल्दी उससे बच्चे की नाक खुल जाएगी और उसको ज़ुकाम से रिलीफ मिल जाएगा। बंद नाक खोलने का एक और इजी तरीका है, नेज़ल सेलाइन ड्रॉप्स का इस्तेमाल कीजिए आप। ये अलग अलग ब्रांड्स की आपको सेलाइन ड्रॉप्स किसी भी केमिस्ट शॉप पर मिल जाएंगी। आप अपने डॉक्टर से भी प्रिस्क्रिप्शन ले सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें कोई भी चीज़ हार्मफुल नहीं है। बेसिकली इसमें सिर्फ सॉल्ट है और वाटर है, दोनों ही चीज़ें हमारी बॉडी में पाई जाती हैं। तो आप किसी भी एज के बच्चे के नोज़ में ही नेज़ल सेलाइन ड्रॉप्स डाल सकते हैं। ड्रॉप्स डालने के लिए अगर बच्चा छोटा है तो आप बच्चे को अपनी गोद में ले लीजिए, उसके हेड को थोड़ा सा टिल्ट कीजिए और एक नाक में आप एट ए टाइम 1 ड्रॉप डाल देंगे, और फिर आप 1 या 2 सेकेंड रुकेंगे और फिर दूसरे नॉस्ट्रिल में ये ड्रॉप्स को डाल देंगे। अगर आपके पास नेज़ल सेलाइन ड्रॉप्स अवेलेबल नहीं है तो आप घर पे भी बना सकते हो। इसको बनाने का तरीका बहुत इजी है। आप 1 कप में पीने का पानी ले लीजिए, उसमें आप 1/4 चम्मच नमक ले लीजिए और 1/8 चम्मच आप ले लेंगे बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा लेना ज़रूरी नहीं है, ऑप्शनल है। अगर आपको उसके बारे में कोई कंसर्न्स हैं तो आप बेकिंग सोडा ना भी लें तो चलेगा। अब ये जो मिक्सचर है इसको आप गैस पर उबाल लेंगे और आप कंटेनर में भर के रख लेंगे। 24 घंटे की ड्यूरेशन तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बंद नाक को खोलने का एक और नुस्खा मैं आपको बताऊंगी। अजवाइन आप सबके घर में होती है। आप क्या करेंगे, अजवाइन को थोड़ा सा भून लेंगे और कोई पतले कॉटन के कपड़े के छोटे से टुकड़े में आप अजवाइन की पोटली बना लेंगे। इस पोटली को आप ऊपर से धागे से ज़रूर बांध दीजिएगा कस के, क्योंकि बाई चांस अगर बच्चे का हाथ लग गया तो ये पोटली खुल के बच्चा अगर उसको इंजेस्ट कर लेगा तो उसको चोकिंग का खतरा है। एक और भी आप काम कर सकते हैं कि इस पोटली को आप बच्चे के बिस्तर के आसपास कहीं ऐसी जगह बांध दें जहाँ तक बच्चे का हाथ ना पहुँचता हो। तो क्या होगा, अजवाइन में से जो फ्यूम्स निकलते हैं, जो वेपर्स निकलते हैं, वो बच्चे को अंदर से गर्मी प्रोवाइड करेंगे और उसकी नाक में जो जमा हुआ है उसको पिघला देंगे और बच्चे को सांस लेने में ईजी रहेगा। अजवाइन का ही इस्तेमाल करके आप एक काम और कर सकते हैं। आप थोड़े से सरसों का तेल लीजिए, करीब 2 या 3 चम्मच काफ़ी रहेगा छोटे बच्चे के लिए, और उस तेल को आप गैस पर गरम कर लेंगे। उसमें आप थोड़ा सा 1 चुटकी अजवाइन के दाने डालेंगे और 1 या 2 कली लहसुन पीस के डाल देंगे।
अब आप इसको उबाल लीजिए इस मिक्सचर को और ठंडा करके छान लीजिए। ये मिक्सचर आप हफ्ते भर स्टोर भी करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें कुछ ख़राब नहीं होने वाला। अब आप इस मिक्सचर को बच्चे की चेस्ट पे धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में लगाएंगे, फिर आप बच्चे के हाथ और पैर पे सर्कुलर मोशन में लगाएंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा फोरहेड पे या बच्चे की नाक के पास भी लगा सकते हैं। ये मिक्सचर काफ़ी गर्म होता है, तो इससे भी बच्चे की इंटरनल जो भी कफ जमी हुई है उनकी चेस्ट में, उनकी नोज़ में, वो निकल जाएगी और बच्चे को सांस लेने में ईजी रहेगा। अब एक चीज़ याद रखिए कि ये मिक्सचर काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है, तो आप बार बार इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। रात को सोते समय आप एक बार लगा दें तो बहुत अच्छा रहेगा। आप एक काम और भी कर सकते हो कि मार्केट से आप सरसों का तकिया खरीद लीजिए, या फिर घर पे भी आप सरसों का तकिया बना सकते हैं। सरसों भी गर्म होती है। अगर आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है या आप उसको तकिया देना शुरू कर चुके हो, तो आप ये सरसों का तकिया अगर बच्चे के सर के नीचे रखेंगे तो उसकी गर्मी से भी बच्चे की कफ पिघल जाएगी। कफ पिघलाने का एक आसान तरीका है स्टीम। अब आप बच्चे को स्टीम कैसे देंगे? स्टीम देने का सबसे इजी तरीका जो सबके घर में होता है, आप क्या करेंगे, बच्चे को लेकर बाथरूम में चले जाएंगे। नहीं, बच्चे को नहलाना नहीं है क्योंकि ऑलरेडी उसको सर्दी लगी हुई है। आपको सिर्फ ऐसा करना है कि आप अपने बाथरूम में गीज़र ऑन करके शावर चला देंगे, तो क्या होगा, पूरे बाथरूम में स्टीम भर जाएगी। अब आप शावर से थोड़ा दूर, जहाँ पर पानी की बूंदें ना आ रही हों, बच्चे को लेकर आप बैठ जाइए। जो बाथरूम में क्लोज एरिया में जो स्टीम भरी हुई होगी, उस स्टीम की गर्मी से बच्चे की कफ पिघल जाएगी और बच्चे को सांस लेने में आसानी हो जाएगी। एक तरीका और है, आजकल बाज़ार में ह्यूमिडिफायर्स मिलने लग गए हैं। मैं आपको भी बताती हूँ कि ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल कैसे करते हैं। ह्यूमिडिफायर में अगर आप पानी भरकर उसको चलाएं तो पूरे रूम में धीरे धीरे स्टीम भरनी शुरू हो जाती है। कितना चलाना है उसमें अलग अलग लेवल्स होते हैं कि आपको ज़्यादा स्टीम चाहिए या कम स्टीम चाहिए, डिपेंडिंग अपॉन उस दिन कितनी गर्मी है या कितनी सर्दी है। तो आप ह्यूमिडिफायर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ह्यूमिडिफायर से स्टीम निकलेगी पूरे रूम में जब स्टीम होगी तो बच्चा उस स्टीम को इनहेल करेगा और उसका जुकाम ठीक हो जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया कि आप ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल कर सकते हैं बच्चे के ज़ुकाम में उसको रिलीफ दिलाने के लिए। देखिए, ह्यूमिडिफायर का काम क्या होता है कि जब सर्दियों में बहुत रूखा सूखा मौसम होता है, हवा में बिल्कुल नमी नहीं होती, तो ये आपके रूम में आपको नमी प्रोवाइड करेगा। अब बेसिकली ये डिवाइस कैसा है, ये बिजली पे चलता है, पर इस पर लिखा हुआ है कि ये बहुत ही कम बिजली का इस्तेमाल करता है। इसमें आप पानी भरेंगे और एक बार जब इसका ये 1400 मिलीलीटर का टैंक आप भर देते हैं तो ये करीब 8 घंटे तक चलता है। इसमें भाप कितनी कम या ज़्यादा आप प्रोड्यूस करना चाहते हैं उसके लिए यहाँ पे ऑप्शन है, आप इसको घुमाकर उसको कंट्रोल कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि बच्चे के साथ साथ आपकी भी आंख लग जाती है, तो अगर ऐसी सिचुएशन होगी तो ये अपने आप ही ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाता है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है। अब इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। इस्तेमाल कैसे करते हैं मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ। आप पहले ऊपर वाले यूनिट को उठा लेंगे, टैंक का ढक्कन आप देख सकते हैं, हम ढक्कन खोल रहे हैं और इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी भर देंगे, जितनी भी हमको रिक्वायरमेंट होगी। ज़्यादा से ज़्यादा 1400 ml आप भर सकते हैं। देखिए, हमने इसमें पानी डाल दिया है। अब आप जल्दी से ढक्कन को बंद कर देंगे और हम इसको नीचे वाली यूनिट के ऊपर रख के प्लग को ऑन कर देंगे। देखिए, अब ये यहाँ पे हमारे पास अलग अलग वैल्यूज़ हैं मिस्ट की। मैं इसको थोड़ा हाई पे रख रही हूँ क्योंकि मुझे आपको दिखाना है कि ये कैसा चल रहा है। ये देखिए, इसमें से कितनी जल्दी मिस्ट निकलनी शुरू हो गई है। मिस्ट मतलब गीली भाप। जब सर्दियों के मौसम में नमी कम होती है हवा में, तो उस रूखेपन की वजह से बच्चों की नाक जम जाती है। मैंने अपने बच्चे की पहली सर्दी में इसका बहुत इस्तेमाल किया था, मेरे डॉक्टर ने मुझे रिकमेंड किया था। और ये डिवाइस मैं हर न्यू मदर को, जिनका बच्चा सर्दियों में पैदा हो रहा है, जिसको ज़्यादा ज़ुकाम रहता है, जिसको अस्थमा रहता है रूखे मौसम में, उसको मैं रिकमेंड करूँगी। आप इसको अमेज़ॉन पे मंगा सकते हैं, नीचे मैं लिंक शेयर कर देती हूँ।
फ्रेंड्स, एक और आसान तरीका है कि आप बच्चे के सर को थोड़ा ऊंचा कर देंगे। ऊंचा करने के दो तरीके हैं, या तो आप बच्चे को आर्म्स में रखेंगे, अगर बच्चा बहुत छोटा है तो इस तरह से, तो बच्चे का सर ऊंचा रहेगा। एक और तरीका है कि बच्चे की जो सोने की जगह है, जो बच्चे का मैट्रेस है, गद्दा है, उसके नीचे आप एक पतला सा तकिया या कुछ डाल देंगे। उससे क्या होगा, वो थोड़ा सा ऊंचा उठ जाएगा। अगर बच्चे का सर ऊंचा होगा तो ग्रेविटी की वजह से कफ पिघल कर नीचे की तरफ जाएगी। अब ये तो बात थी 3 से 6 महीने के बच्चों की। अगर आपका बच्चा 6 महीने से बड़ा है, यानी कि अब बच्चा खाने पीने लग गया है, तो आपको क्या करना है? सबसे इम्पॉर्टेंट अगेन मैं हाइड्रेशन की बात करूँगी। बच्चे को बार बार फीड करते रहिए और बच्चे को आप लिक्विड्स देते रहिए। आप उनको गरम गरम सूप दे सकते हैं। सूप से क्या होता है, गरम सूप पीने से अंदर की कफ पिघल जाती है और कोल्ड में बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप उनको गरम गरम सब्जियों का सूप बना के पिला सकते हैं। टमाटर को अवॉइड कीजिएगा क्योंकि टमाटर खट्टा होता है, बच्चे के गले में इरिटेशन हो सकती है। तो आप लौकी का सूप बना सकते हैं, पालक का सूप बना सकते हैं, या मिक्स वेजिटेबल सूप बना सकते हैं। अगर आप नॉनवेज फूड खाने लग गए हैं और बच्चे को आपने एग वगैरह देना शुरू कर दिया है तो आप हॉट चिकन सूप दे सकते हैं। एक और तरीका है कि आप इस समय, अब जब बच्चा आपकी बात थोड़ी थोड़ी समझने लग गया है, आपके एक्शन को इमिटेट करने लग गया है, तो आप बच्चे को ना नाक ब्लो करना सिखाइए। उससे क्या होगा कि नहलाते समय आप बच्चे को जब गर्म पानी से सामने चेस्ट पे पानी डालेंगे या बैक पे पानी डालेंगे तो कफ पिघल कर नाक तक तो आ जाएगी। अब अगर बच्चा थोड़ा सा भी ब्लो करेगा, थोड़ा सा भी प्रेशर लगाएगा, तो नाक से वो कफ निकल कर बाहर आ जाएगी और देखिए बच्चा कितना रिलीव्ड हो जाएगा। तो मैं सब मदर्स को यही बोलती हूँ कि आप जल्दी से जल्दी बच्चे को नोज़ ब्लो करना सिखा दीजिए, आधी प्रॉब्लम वहीं सॉल्व हो जाती है। फ्रेंड्स, अब अगर आपका बच्चा 1 साल से बड़ा है तो बहुत सारी एलर्जिक आइटम्स अब उसके लिए सेफ हो जाती हैं। उनमें से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है शहद, यानी कि हनी। 1 साल से छोटे बच्चे को आप शहद नहीं देंगे। आपको कोई कुछ भी कहे, आप उसको शहद नहीं देंगे, क्योंकि 1 साल से छोटे बच्चे को शहद देना बहुत रिस्की होता है। उनको उससे सीवियर एलर्जी हो सकती है, उनकी जान को खतरा हो सकता है। पर अगर आपका बच्चा 1 साल से बड़ा हो चुका है तो मैं आपको कहूँगी कि आप कफ मिक्सचर देने के बजाय उनको हनी दीजिए। उसमें वही सारे कंपोनेंट होते हैं जो बाज़ार में मिलने वाले कफ मिक्सचर में होते हैं। आप घर पे अपना कफ मिक्सचर भी तैयार कर सकते हैं। बहुत सिंपल सा तरीका है। आप 1 कप पानी में 1 चम्मच हनी और कुछ बूंदे नींबू के रस की डालकर उबाल लेंगे और उसको आप बच्चे को थोड़ी थोड़ी देर में देते रहेंगे। दिन में 4 से 5 बार आप दे सकते हैं। ये कफ़ के लिए एक बहुत ही अच्छा घरेलू उपचार है। अगर आपको लग रहा है कि नींबू बच्चे के गले को इरिटेट करेगा तो फ्रेंड्स 2-3 जो बूंदें आपने डाली हैं वो क्वांटिटी इतनी ज़्यादा नहीं है कि बच्चे को इरिटेशन हो। फिर भी अगर आपको इसके बारे में कोई डाउट्स हैं तो आप नींबू को स्किप कर सकते हैं, सिर्फ शहद और पानी बच्चे को दे सकते हैं। अब अगर आपका बच्चा और बड़ा है, आपका बच्चा 4 साल से बड़ा है, टॉडलर है, वो आपकी बातें समझने लग गया है, तो फ्रेंड्स आपको उनको 2 काम करने सिखाने हैं। पहला है गरारे करना। गरारे करना आप बच्चे को बड़े आसानी से सिखा सकते हैं। आप खुद गरारे करेंगे तो आपको कॉपी करके बच्चा भी गरारे करेगा। तो आप बच्चे को ज़ुकाम हो वो तो एक अलग बात है, आप उसको रेगुलर डेज़ में भी, स्पेशली अगर सर्दियां हैं, बारिश का मौसम है, इन्फेक्शन का मौसम चल रहा है, तो आप उनको रोज़ सुबह शाम गुनगुने पानी में 1 पिंच 1 चुटकी सॉल्ट डाल के आप उनको गरारे कराएंगे। उससे क्या होगा, बच्चों का गला बिल्कुल साफ़ रहेगा और उनको कोई भी इन्फेक्शन नहीं होगी, और अगर होगी भी तो जल्दी से ठीक हो जाएगी। एक और चीज़ है जो आप अपने बच्चे को सिखा सकते हैं, नेती। नेती शायद आपने सुना होगा या शायद आपने ना सुना होगा, मैं आपको बताती हूँ। नेती करने के लिए एक मटका आता है, नेती पॉट बोलते हैं उसको। उसमें से चोंच बनी हुई होती है, उसमें भी आप गरारे के लिए जो आप पानी बनाते हैं वैसे ही आप थोड़ा सा नमक डालकर, थोड़ा सा गर्म पानी, ल्यूकवार्म वाटर डालकर आप एक बारी अपनी नाक में वो पानी डालेंगे और उसको मुंह से बाहर आने देंगे। दोनों नाक में, दोनों नॉस्ट्रल्स में आप ऐसा रिपीट कर सकते हैं। अगर आपने अपने बच्चे को नेती सिखा दी और आप बच्चे को रोज़ नेती कराने लग गए हैं तो मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, कोई भी सीज़न हो, आपके बच्चे को कभी भी सर्दी या ज़ुकाम नहीं होगा। होगा भी तो बहुत माइल्ड सा इन्फेक्शन हो जाएगा, कभी भी वो कोई बड़ी बीमारी का रूप नहीं लेगा।
तो दोस्तों ये थे कुछ मेरे घरेलू उपचार जो आप किसी भी टाइम अपना सकते हैं अपने बच्चे को सर्दी और ज़ुकाम का घर पे इलाज करने के लिए। मैं दोबारा 2 बातें आपको याद दिलाऊंगी कि सर्दी और ज़ुकाम या कोई भी इन्फेक्शन के टाइम पे आप बच्चे को बार बार लिक्विड दीजिए, ब्रेस्ट फीडिंग कराइए, सूप दीजिए, पानी दीजिए, बहुत सारा पानी दीजिए ताकि बच्चा हाइड्रेटेड रहे। हाइड्रेटेड बच्चा जल्दी ठीक हो जाता है। और दूसरी चीज़ मैं कहूँगी कि अगर 2 या 3 दिन हो गए हैं सर्दी ज़ुकाम को तो आप प्लीज़ डॉक्टर को दिखाइए। हो सकता है बच्चे को अब एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो, आप इसको आजमाइए और अगर आपको इससे फ़ायदा हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।